नमस्कार आपण समस्त को ओडिशा पाणीपाग चैनल रे स्वागत। बंगोपसागर रे गोटे घूर्णिबलय सृष्टि होईछि जहाँकि 24 घंटा मध्य गोटे लघुचाप रूप नेब एवं पश्चिम प्रशांत महासागर आसुथिबा बात्यार अवशिष्टांश बंगोपसागर रे मिसी लघुचाप को अधिक सक्रिय कराइबो, जार प्रभाव रे 4-5 दिन पर्यंत राज्यर अधिकांश जिले प्रबल वर्षा, केतेक जिले बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा सह पवन हेबार मध्य संभावना रहुछि। तो वर्तमान जो राज्य में टिके वर्षा कमी था पुणी राज्य में वर्षा बढ़ 4-5 दिन पर्यंत प्रबल वर्षा हे। तो क्यों क्यों जिले में क्यों तारिख अधिक वर्षा पवन बिजुली घड़घड़ी क्यों जिले हम संपर्क में जानापी भिडियो शेष पर्यंत देखो। वर्तमान बंगोपसागर गोटे घूर्णिबलय सक्रिय रही उत्तर दिग को गति करने सहित 24 घंटा मध्य गोटे लघुचाप रूप नेब एवं 24 तारिख बेलू पश्चिम प्रशांत महासागर जो बात्या स्थल भाग छुईला तार अवशिष्टांश बंगोपसागर में आसी लघुचाप सह मिसिबो एवं लघुचापटी अधिक घनीभूत हेब। तापर राज्य में वर्षार प्रभाव बढ़ 24 तारिख ही वर्षा आरंभ हो किछि जिले में बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी, जाजपुर, गंजाम ए सबु जिला मानक 24 तारिख में हालुकार मध्यम धरण वर्षा, बिजुली घड़घड़ी हो पारे पुरी, खोर्धा, कटक, ढेंकानाल, अनुगुल, नयागढ़, केन्दुझर, जाजपुर ए सबु जिला मानक 25 तारिख दिन राज्यर समस्त जिले में मेघुआ पाग रहिबार संभावना रहुछि, किंतु अधिक वर्षा रहिबो मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, ढेंकानाल, अनुगुल, केन्दुझर, देवगढ़, संबलपुर, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, दक्षिण आभ्यंतरीण किछि जिला सोनपुर, बलांगीर, नुआपड़ा, कलाहांडी, नवरंगपुर, कंधमाल, बौद्ध, रायगड़ा ए सब जिले में मध्य प्रबल वर्षार संभावना रहुछि। ता छड़ा ओडिशार समस्त जिले में मेघुआ पाग सहित हालुकार मध्यम धरण वर्षा हेब। पुरी, खोर्धा, कटक, जगतसिंहपुर, नयागढ़, गंजाम ए सब जिला मानक बिजुली घड़घड़ी सह वर्षार संभावना रहुछि। मझिरे मझिरे ए सब जिला मानक प्रबल वर्षा हेब। 26 तारिख दिन वर्षार प्रभाव रहिबो राज्यर समस्त जिले में हालुकार मध्यम वर्षा, किछि पश्चिम एवं उत्तर ओडिशार जिला मानक प्रबल वर्षा हेब। तो ये जो लघुचाप प्रभाव में मोटामोटी भाव राज्यर समस्त जिले में वर्षार संभावना रहुछि, किंतु अधिका वर्षा दुईटा जगार हो पारे, दुईटा स्थान अधिका वर्षा दुईटा अंचल हो पारे। गोटे हूँ उत्तर पश्चिम आउ गोटे है दक्षिण आभ्यंतरीण ओडिशा, जमती उत्तर पश्चिम केन्द्रापड़ा, कटक, जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज, केन्दुझर, ढेंकानाल, अनुगुल, देवगढ़, संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, बरगढ़ एवं बौद्ध, कंधमाल, कलाहांडी, रायगड़ा, नवरंगपुर, नुआपड़ा, बलांगीर में प्रबल वर्षार संभावना रही। उपकूल ओडिशा रे बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेब। पवन रही पारे बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी जो समुद्र पाखापाखि जिला मानक 40-50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रहुछि। समुद्र अशांत रहिबो, तेणु मत्स्यजीवी उत्तर बंगोपसागर को जीवाई बारण कर। मौसुमी सामान्य दुर्बल हो पारे। 27-28 तारिख वर्षार परिमाण कमिब 4-5 दिन पर्यंत, किंतु पुणी अगस्ट मासरे लघुचाप आसिब पछकु पछ, तो भल वर्षा हेब। आपण माने सबुले जोड़ी रहंतु ओडिशा पाणीपाग सह आगु आसुथिया पाणीपाग संपर्क में सठिक एवं आगुआ खबर जानिया पे।